अस्सलामुअलैकुम जी। अब हम जा रहे हैं रजबट की गाड़ी को मिलने। तो वेलकम बैक टू ब्रांड न्यू व्लॉग। शुरू करते हैं अपना व्लॉग। उम्मीद करता हूँ आप खैर कैसे होंगे। मेरा भाई मेरी आंटी मेरे चाचा ठीक होंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखा करे। आपको अपनी मिस्टर मुस्तफा फैमिली बहुत ही अजीज है, कैसे कि आपको फरहान भाई ने बताया है। अब हम जा रहे हैं रजब भट्ट को मिलने। 20 रजब भट्ट मिले या ना मिले, उसकी गाड़ी को मिलेंगे। वो दुबई चला गया इस वजह से। चलो अब चलते हैं। अब हम आ गए मकबूल वाटर पार्क के पास। अब हम जा रहे हैं रिंग कमाए वाली साइड पर रजब भट्ट की गाड़ी को मिलने। ये देखिए गाइस, अब हम आ गए हैं अंडरपास में। हालत देख सकते हैं। अब हम चाय दोस्ती के पास आ गए। चलो अब रजब भट्ट के पास मिलते हैं आप। तो फाइनली गाइस अब हम इधर आ गए हैं डैब पे। देख सकते हैं ये डैब ऑटो सर्विस हॉर्न्स। इधर आए हैं हम, दुकान ही बंद है, मुबारक हो। गाइस अंकल आए थे भाई, वो कह रहे हैं आ जाओ। तो फाइनली गाइस रजब भट्ट का डाला माशाल्लाह देख सकते हैं। चेक करो, देख सकते हैं आप डाला। फाइनली गाइस अब हमने रजब भाई की गाड़ी को मिल लिया है। इधर डैब पे अंकल का बहुत शुक्रिया हो। तो ना बंद थी ये, तो हमें अंकल को मैंने ना नीचे करके देखा, तो अंकल कहते हैं देख लो चलो। मिन्नत लग गई। अंकल कहते हैं अपने फादर को मिलाओ। मैंने कहा अंकल बहुत दूर से आए हैं, प्लीज़ आपकी मेहरबानी रजब भट्ट से मिला दे। तो उन लोगों ने बना दिया। चलते हैं हम घर, फिर आपसे मिलते हैं। देखिए गाइस अब हम मिल के आए रजब भट्ट की गाड़ी को, जैसा कि अब हम जा रहे हैं घर। देखा हम मिल के आए हैं रजब भट्ट की न्यू गाड़ी को। तो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। आपको मिलती रहेगी। ओके बाय। हमारी मत बज गई है, कैसे कि आपको पता है हम रजब भट्ट की न्यू गाड़ी को मिल के आए हैं। उससे पहले हम नदीम नानी वाले को मिल के आए थे। तो अब हम फाइनली मिल के आए हैं रजब भट्ट की न्यू गाड़ी को। 4x4 डाला, कैसे कि वो आपको पता है मशहूर डाला, वो भी हो जाएगा रजब भट्ट का। कोई नहीं, हमने पहले ही पिक्चर खिंचवा लिया, कोई बात नहीं, होता रहता है। मेहरबानी आ रहा आपकी। और गाइस कैसे को आपको पता है हम अब रजब भट्ट को मिल के आए हैं। ओहो रजब भट्ट की गाड़ी को मिल के आए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अभी इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।